बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बनाने जा रही हूँ कोल्ड कॉफ़ी डेज़र्ट। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी है और इसमें आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगना और ओवन या माइक्रोवेव की आपको ज़रूरत भी नहीं पड़नी। चलिए हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं वक्त ज़ाया किए बगैर। सबसे पहले हमने 1.5 कप दूध लिया है। 1.5 कप, इसमें 1.5 टीस्पून लगा दें हमने इसमें कॉफ़ी ऐड की है और उसको अच्छे से हमने पकाया है। यानी हमने उसको 1 से 2 उबाल आने देने, इससे ज़्यादा हमने इसको गाढ़ा नहीं करना। सिर्फ हमने 1 से 2 उबाल आने दिए। साथ में हमने 1 कप व्हिप क्रीम ली है। इसको अच्छे से व्हिप करने के बाद हमने इसमें ऐड किया है 2 टेबलस्पून शुगर, 1 टेबलस्पून हमने इसमें कॉफ़ी ऐड की है। 1 टेबलस्पून कॉफ़ी और 2 टेबलस्पून हमने इसमें शुगर, 1 टेबलस्पून हमने इसमें कोको पाउडर ऐड किया है। इसको ये मिक्सर चलाने के बगैर ही आपने इसको मिक्स करना है ताकि इसका जो पाउडर है वो हवा में उड़े ना। उसके बाद आपने इसको व्हिप करना है। अच्छे से बीट करने के बाद आपने व्हिप जो क्रीम है उसको व्हिप करना है। और इस क्रीम की ख़ास बात यह है कि ये आपको जब इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी मोटी होना शुरू हो जाए, जब ये गाढ़ी होना शुरू हो जाए, तो समझिए कि आपकी जो क्रीम है वो व्हिप्ड हो रही है। और फाइनली आपको देखेंगे जब ये बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो गई है तो इट्स मीन कि ये व्हिप हो चुकी है, कंप्लीट हो चुकी है। हमारी व्हिप क्रीम तैयार है। हमने जो कॉफ़ी और दूध हमने जो बॉयल किया था उसमें से हमने रस ले लें या केक रस ले लें, जो भी है आप वो ले लें। लेकिन आपने ब्रेड नहीं लेनी, बिस्किट नहीं लेनी, रस ये केक रस में से आपने उसको उस दूध में डीप करने के बाद आपने बाउल में रख देना है, पेंदे में। उसके बाद हमने जो व्हिप क्रीम हमने तैयार की है बहुत ही टेस्टी, उसकी एक लेयर लगाएंगे। दोबारा से फिर हम रस की लेयर लगाएंगे दूध में डीप करने के बाद। और उसके बाद हमने इसमें चॉकलेट सिरम जो हमने घर में ही तैयार किया था, हमारी यूट्यूब चैनल में हमारा वो अवेलेबल है, उसकी रेसिपी आप वो देख सकते हैं। हमने ये चॉकलेट सिरम घर में ही तैयार किया था, वो हमने ऐड किया और ऊपर से हमने हल्की सी डेकोरेशन कर ली। माशाल्लाह से हमारा डेज़र्ट तैयार है, बहुत ही टेस्टी है। हमने इसको 2 घंटे फ्रीज़र में रखने के बाद आपने इसको इस्तेमाल करना है। इससे ज़्यादा आपने फ्रीज़र में नहीं रखना क्योंकि ये बर्फ़ जम जाएगी, मतलब आइसक्रीम शेप हो जाएगी। तो आपने इसको 2 घंटे मतलब यख ठंडा करने के बाद आपने इसको यूज़ करना है। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी है, टाइम का भी ज़ाया नहीं होता। और उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको अच्छी लगेगी। दुआ में याद रखें, जो चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। रेसिपी को लाजमी ट्राई करना, कमेंट्स में लाजमी बताना।